गुड मॉर्निंग दोस्तों। JOAIT कोड 817 का जो स्किल टेस्ट और मतलब टाइपिंग टेस्ट जो चला हुआ था, उसमें जो स्टे लगा हुआ था, जिसकी हियरिंग 2 तारीख को होनी थी, उसकी जो हियरिंग कोर्ट ने 6 तारीख तक के लिए एक्सटेंड कर, जिसमें अब जो हियरिंग है कोर्ट की, जो हमीरपुर आयोग वर्सेस हाई कोर्ट शिमला, उसकी जो नेक्स्ट हियरिंग है 6 तारीख को होगी। और जो भी टिल फर्दर ऑर्डर के लिए आगे की डेट जब भी नोटिफाई करेगा कोर्ट या जो भी डिसीज़न होता है, उसके बाद ही टाइपिंग शुरू होगी। तो 6 तारीख से जिनके टाइपिंग थे और 8 तारीख तक उनका जो टाइपिंग टेस्ट है, आगे उनको नोटिफाई कर दिया जाएगा कि उनके एग्ज़ाम कब होंगे। और 6 से 8 के बीच के जितने भी टाइपिंग जो टेस्ट होने थे वो आगे पोस्टपोन कर दिए। थैंक यू। बने रहो मेरे चैनल पे, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू वेरी मच।